चित्रकार एक असा कलाकार जो आपल्या चित्रकलेने आपल्या कौशल्याने एखादी कल्पना एका पेपरवर सुंदर असे या तरुण चित्रकाराचे म्हणणे आहे आज आपण भेटणार आहोत मुंबईतील कलेला सर्वाधिक वाव असलेल्या ठिकाणच्या एका प्रसिद्ध चित्रकाराला मोहम्मद इम्तियाज असे या तरुणाचे नाव आहे इम्तियाज सुरुवातीला बिहारच्या छोट्या भागलपुरा गावात राहत होता चित्रकलेची आवड असल्यामुळे एकाच प्रकारचं काम त्याला जमत नसे अगदी पन्नास रुपयांसाठी गावात भरणाऱ्या जत्रेच्या मंडपांना रंगवण्याचे काम त्याने सुरुवातीला केले होते आज मुंबईतील काला घोडा या ठिकाणी स्वतःच्या पेंटिंगचे ओपन स्टुडिओ त्याने सुरू केले आहे मुंबईचा सूफी चित्रकार अशी अनोखी ओळख त्याने आता निर्माण केली आहे दोन हजार सात सालात इम्तियाज बिहार वरून मुंबईला आला मुंबईला येताच काला घोडामध्ये भरलेले कला प्रदर्शन बघून त्याला अधिक प्रेरणा मिळाली शिक्षण नाही पण चित्रकलेची अत्यंत आवड असल्यामुळे विविध चित्रकारांच्या हाताखाली त्याने काम केले असे करत करत इम्तियाज फ्री हँड पेंटिंग करायला लागला त्यात त्याने स्वतःसाठी एक सूफी चित्र तयार केले होते परंतु एका कलाप्रेमीला ते भरपूर आवडले व त्याने ते चित्र इम्तियाजकडनं विकत घेतले इम्तियाज मैं बिहार का रहने वाला हूँ भागलपुर जिला का वहाँ सिल्क के कपड़े बनते हैं वहाँ पे भागलपुर में तो उससे मशहूर है भागलपुर एक छोटा सा भागलपुर के गांव से रहने वाला हूँ यहाँ पे मैं करीबन 2007 के आसपास में आया था बॉम्बे घोड़ा तो यहाँ पे कुछ नया लगा मुझे कि भाई पेंटिंग हम कर सकते हैं और भी अच्छा काम कर सकते हैं तो फिर जब से मैं अभी तक मैं काम कर ही रहा हूँ कुछ नया अलग क्या किया जाए तो जैसे कि पहले मैं में काम करता था तो लाइक पिकासो के टाइप का मतलब उसमें मैं अपना इंडियन टच देता था मैं में तो कुछ दिन अभी सडनली क्या हुआ कि एक साल से तो मेरे दिमाग में कुछ अलग आइडिया है सूफियाना टाइप का तो सूफी के ऊपर मैंने खुद के लिए पेंटिंग बनाया था और वो सूपी किसी ने, ने देखा और उसने सूपी बोला मुझे चाहिए परचेस कर लिया उसने तो, तो फिर मुझे लगा यार अच्छा है यार चल सकता है शायद फिर और सूपी बनाया फिर वो भी बिका फिर और सूपी बनाया तो इतना बनाया इतना बनाया कि अभी सूपी में बहुत सारा वेरिएशन कर दिया मैंने ग्रुप डांस सिंगल उसमें फोर्सेस अलग अलग मोमेंट्स वो कर दिया इसमें तो अभी ज्यादातर मेरा सूपी चल रहा है सूपी के नाम से तो मुझे जानते लोग यहाँ पे काला कालाघोड़ा पे क्योंकि एक यहाँ पे तो करीबन बीस बीस एक आर्टिस्ट रहेगा तो सब एक ही जैसा मिलता जुलता काम रहता है तो अलग क्या हो सकता है कुछ क्रिएटिव अलग होना चाहिए तो तो मैं सोचा क्यों नहीं सूपी का ही काम किया जाए कुछ अलग हो अच्छा लगे सूपी और मेरे पिताजी भी सूपी का पहले हम जब भी छोटे थे तो मेरे डैडी थे वो छूपी वाला म्यूजिक सुनते थे मुसरफ फतेह अली खान साहब का तो समझ में तो नहीं आता था उसका बोल लेकिन उसमें एक अलग मजा था एक नशा था तो मेरे दिमाग में भी अभी वो घूमता वो चीज तो मुझे भी बहुत प्यारा लगता उसका म्यूजिक वगैरह पहले मैं गांव में जो था गांव में मैं पेंटिंग करता था पेंटिंग मतलब किसी का मतलब आर्टिस्ट का हेल्प करना मतलब कि उसमें कलर मिक्सिंग करना या वो कुछ बना रहे तो उसमें डबल करना ऐसा काम होता था कि चलो भाई सिंगल मार दो वो डबल मारेंगे सीनियर जो आर्टिस्ट पेंटर रहते थे वो काम करते थे सूफी संप्रदायाचा समावेश इस्लाम धर्मात केला जातो इस्लामाची स्थापना झाल्यानंतरच्या काळात मदिन्यातील मशिदी वृक्षाखालच्या पारावर अर्थात चबुतऱ्यावर राहणारे व तेथे बसून धर्माचा अभ्यास करणारे लोक हे सूफी म्हणून ओळखले जातात सूफी पंथीयांचा एकांत आणि संन्यासी जीवनाकडे अधिकोडा असतो इम्तियाज याने साकारलेल्या चित्रात श्रद्धा भक्ती ध्यान व गुरुभक्ती या गोष्टींवर विशेष भर दिला गेला आहे या चित्रात सुफी माणसांची भजन कीर्तनाची वेगळी वेगळी आकृती साकारली जाते अशी माहिती सुफी चित्रकार मोहम्मद इम्तियाज याने दिली आहे लतिका अमोल लोकल मुंबई